हाँ जी, सत श्री अकाल दर्शकों। अज तुहाडे लई लैके आए HMT 2511 ट्रैक्टर विकाऊ। ये मॉडल हैगा 1980। माइको के पंप के नाल 2 सिलेंडर ट्रैक्टर है। बॉडी लाइन का बिल्कुल साफ पिया हुआ है, रंग दुबारे हुआ है। मालक वीरां दे दस्सण अनुसार सारा ट्रैक्टर ओरिजिनल है ते सिर्फ खेती के काम च इस्तेमाल होया है। कार के टायर 50 पैसे ने ते मगर के टायर 25 पैसे ने। रिम देख सकते हो, रिम देख सकते हो, मगराट देख सकते हो। इधर का मगराट देख सकते हो, अंदरों भी देख सकते हो, रिम देख सकते हो। कितों में ट्रैक्टर गलिया टुटा भज्जा नहीं है, देख सकते हो। बैटरी रखी हुई है, लाइटां जगदियां ने, रिम देख सकते हो। बस रंग ही होया, सारा ट्रैक्टर ओरिजिनल है। हाँ जी, तुहानू एक बार इतों विखा दिन्ने आ। आ दोवें मीटर चलते ने ते अदी बस तार लथी हुई है। हाँ जी, सीट देख सकते हो, कंफर्टेबल सीट आ। तुहानू एक बार अंदरों खोल के विखा दिन्ने आ। बोनट ट्रैक्टर देख सकते हो, बैटरी रखी हुई है। यह ट्रैक्टर खड़ा है जिला तरनतारन, तहसील खडूर साहब, पिंड एकल गड्ढा। मालक वीर वालों डिमांड रखी गई है 60,000 रुपया। मालक वीर का मोबाइल नंबर है 85 283 95 045। एक बार फिर बोल दिंने 85 283 95 045। सत श्री अकाल दर्शकों।